असलमर्स आज हम बना रहे हैं इस स्पेशल रेसिपी चिकन मखनी चले हम बनाना स्टार्ट करते हैं चिकन मखनी बनाने के लिए चिकन लिया है मैंने 500 ग्राम नमक लिया है मैंने वन थर्ड टी स्पून नमक अब अपने टेस्ट के मुताबिक कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं वन टी स्पून लिया है मैंने रेड चिली पाउडर वन टी स्पून लिया है मैंने ज़ीरा पाउडर वन टी स्पून लिया है मैंने गर्म मसाला पाउडर वन टी स्पून लिया है मैंने हल्दी पाउडर वन टी लिया है मैंने गोल धनिया पाउडर आधा कप मैंने दही का लिया है वो मैंने इसमें ऐड कर दिया है सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे ये मिक्स हो गई हैं अब तीस मिनट के लिए हम इसे फ्रिज में रख देंगे तीस मिनट गुजर चुके हैं मैंने इसे फ्रिज में से निकाल लिया है अब हम इसे पकाना स्टार्ट करते हैं एक कढ़ाई ले ली है मैंने सबसे पहले हम इसके नीचे फ्लेम ऑन कर लेंगे फ्लेम आपने इसके नीचे मीडियम से लो रखनी है अस्सी ग्राम मैंने मक्खन ले लिया है मखन डालने के बाद हम इसको पिघला लेंगे ये पिघल गया है दो प्याज़ ले ली है मैंने दरमियाने साइज़ की जिसे बारीक बारीक काट लिया है वो मैंने इसमें डाल दी हैं प्याज को आपने इतनी देर पकाना है कि ये ब्राउन हो जाए ये देखें ये ब्राउन हो गई है अब हम इसके अंदर लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड कर देंगे दो चम्मच मैंने लहसुन अदरक के लिए हैं इसको आपने इतनी देर पकाना है कि ये हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो जाए रेसिपी अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दिया करें और साथ जो बेल आइकन का बटन होता है उसे भी लाजमी दबा दिया करें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले ये रसन गोल्डन ब्राउन हो गया है अब आधा कप ले लिया है मैंने टमाटर की प्योरी का वो मैंने इसमें ऐड कर दिया है सूखी हुई मेथी ले, ले ली है मैंने सूखी हुई मेथी आपने एक या दो चुटकी डालनी है ज़्यादा नहीं डालनी है कि बस इसका फ्लेवर आ जाए अब हम इसको तीन से चार मिनट तक पका लेंगे चम्मच आपने इसमें मुसलसल चलाते रहना है ये देखें चार मिनट गुज़र चुके हैं मसाला बिल्कुल रेडी है जो चिकन हमने मसाला लगा कर रखा था वो हम इसके अंदर ऐड कर देंगे ये सारा मैंने ऐड कर दिया है अब हम इसके अंदर चम्मच चला देंगे इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे अब आपने इसके नीचे फ्लेम बिल्कुल दम वाली आंच कर देनी है और पंद्रह मिनट के लिए इसको कवर कर देना है और थोड़ी थोड़ी देर बाद इसमें चम्मच चलाते रहिएगा ताकि चिकन लगे नहीं ये पंद्रह मिनट गुज़र चुके हैं हम दोबारा से इसमें चम्मच चला लेते हैं ये देखें चिकन पककर बिल्कुल रेडी है और बिल्कुल गल भी गया है ये देखें अब हम इसके नीचे फ्लेम बंद कर देंगे वन फोर्थ कप लिया है मैंने करीम का वो हम इसके अंदर ऐड कर देंगे करीम डालने के बाद अच्छे तरीके से इसको मिक्स कर लिएगा ये सारा मिक्स हो गया है अब मैं इसको पाँच मिनट के लिए कवर कर दूंगी। ये पाँच मिनट गुज़र चुके हैं कवर हटाने के बाद एक बार दोबारा से इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लिएगा अब हम इसको डिश आउट करते हैं ये हमने डिश आउट कर लिया है थोड़ा सा हरा धनिया लिया है मैंने बारीक कटा हुआ वो हम इसके ऊपर डाल देंगे ताकि इसका ज़ायका मज़ीद मज़ेदार हो जाए ये हरा धनिया मैंने डाल दिया है इसके ऊपर मजेदार सी करीमी चिकन मखनी बनकर बिल्कुल रेडी है इस डिश को ईद पर लादमी ट्राई करिएगा और रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा